नमस्कार जय जगन्नाथ वेलकम बैक टू मिशन टीचर यूट्यूब चैनल। तो आज आम स्टार्ट करवा गोटे न्यू टॉपिक जियोग्राफी रो लैंडफॉर्म्स मेड बाय रनिंग वाटर जोटा कि तुम सिलेबस रे अच्छी। तेबे आज आम देखा जो तुम रनिंग वाटर अच्छी जो रिवर अच्छी कौन कौन सबू से लैंडफॉर्म्स क्रिएट करुच्ची आज डिटेल्स रे सबू गोटी गोटी कर देखा। तेबे चलो स्टार्ट करवा। तो ये हूँ तुम जियोग्राफी रो जो तुम सिलेबस है। तो आम ग्लोब आउ मैप आम सरी जाइए आम स्टार्ट करूँ फिजिकल जियोग्राफी जो तुम फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड लैंडफॉर्म आम कंप्लीट हो जाइए। जदि तुम्हें देखिन मु प्लेलिस्ट बन देती आराम से जाकि देखी दियो। आज आम पढ़ा जो तुम डेवलपमेंट ऑफ लैंडफॉर्म्स जो तुम वर्क ऑफ रिवर जो रिवर जो क्रिएट करुच्ची सब गोटे को डिटेल्स रे आज आम देखा। तेज चलो स्टार्ट करवा। तो स्टार्ट करने पूर्व प्रथम जन रखी आम चैनल विषय आम चैनल हूँ मिशन टीचर एठार OFS OSSB TGT क्लास प्रोवाइड करूँ। आर जदि आप नोट्स चाहते आउ PDF जो MCQ PDF चाहते तेबे आमर जो टेलीग्राम चैनल अच्छी से जॉइन हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट रे सेठी प्रोवाइड कर दिया जाउची। मु SSB TGT रो तुमर इकोनॉमिक्स आउ जियोग्राफी नौची। इकोनॉमिक्स ऑलरेडी आमर थ्योरी क्लास कंप्लीट हो जाइए। एबे आमर चलुची रेगुलर जो MCQ सीरीज चलची टॉपिक वाइज है 100 लेखा क्वेश्चन करा जाउची। आउ तार मध्य मु PDF फ्री ऑफ कॉस्ट तुमर सेंड कर देइची आम टेलीग्राम चैनल रे है। आपण मैंने आराम से जॉइन हो सबको डाउनलोड कर पढ़ी पारे। तेबे चलतु स्टार्ट करवा। देख आम पढ़ुचे रिवर कौन कौन सब फॉर्म्स करुचे लैंडफॉर्म है। तो सेटा पढ़ा पूर्व आग आम जानी रखा जे डेवलपमेंट ऑफ ए रिवर सिस्टमटा केमती डेभलप होची। तो चलो देखा ए रिवर बिगेन्स व्हेन रेन वाटर फ्लोज डाउन हिल। तो कौन कहूँ रिभरटा बिगेन होची सेते बेले जेते बेले तुम रेन वाटर फ्लोज होची डाउन हिल को एज रन अप स्मॉल स्ट्रीम्स जॉइन टुगेदर जो तुम स्मॉल स्ट्रीम्स गुड़ा रही से मैंने जॉइन होचंती टुगेदर टू फॉर्म लार्ज रिवर जोटा कि तुम लार्ज रिवर रे कन्वर्ट कर दउचंती व्हिच इवेंचुअली ड्रेन इनटू द सी जोटा कि तुम ड्रेन से ड्रेन हो जाउची कोठी ना तुम सी रे ड्रेन हो जाउची ताकू कहा जाउची तुम से जो सब जिनसटा कहा जाउची रिवर सिस्टम बुझिला। जो तुम ट्रिब्यूटारी गुड़ाक अच्छा है जिते जॉइन होती से जिते तुम सी रे मिसी जाऊँगी तो कहा जाउची तुम ड्रेनेज सिस्टम। नेक्स्ट बार चलो देख ड्रेनेज रो तार लैंडफॉर्म्स पढ़ाइबा पूर्वर तार किछिका पैटर्न रही कार रिवर तो से मोस्ट इंपोर्टेंट कारण तुम क्वेश्चन पढ़ुची पैटर्न को लेकिन। तो तार पैटर्न रही जमती कि ड्रेनेटिक पैटर्न रही नेक्स्ट है तुम ट्रेलिस रही आउ रही रेडिकल रही तीन टी तुम पैटर्न रही कारण तार एग्जांपल पकई दे पारुची एग्जाम रे। तो से भलसे डिटेल्स से देखीदबा है। चलो किछि आम छाड़बानी सबू किसी जिनसटा आम जानी दरकार जमती क्वेश्चन आसिले आम एलिमिनेट मेथड भी यूज करिपारिबा है। तो फर्स्ट है तुम ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न। तबे चलो टिके देखिदबा ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न कौन ना देख ड्रेनेज पैटर्न इन व्हिच ट्रिब्यूटरीज जॉइन द मेन रिवर लाइक द ब्रांचेस ऑफ ए ट्री इज कॉल्ड ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न। कौन कहूँ ना ड्रेनेज पैटर्नटा तुम ट्रिब्यूटारी जो रही जो ड्रेनेज पैटर्न तुम ट्रिब्यूटारी का जो रही से मैंने जॉइन करुँच द मेन रिवर है मेन रिवर को लाइक केमिति तुम ब्रांचेस ऑफ ए ट्री भाया गोटे तुम ब्रांचेस ऑफ ट्री भाया से मैंने ट्रिब्यूटारी गुड़ाक जॉइन करुँच जो तुम रिवर को तो ताकू कहा जाउछु ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न है। तो यहाँ तुम ट्री भाया सेप रही से तुमको ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न बोली कहा जाए। तो एग्जांपल जदि क्वेश्चन पड़ीज जो ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न किसी एग्जांपल मन रखि था जे गंगा बेसिन हो गला गोदावरी बेसिन हो गला महानदी बेसिन हो गला एगा सब एग्जांपल जीव ड्रेनेज पैटर्न है कौन ना ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न। चलो नेक्स्ट है तुम यहाँ देख चित्र मुझे करदे यहाँ तुम मेन रिवरटा तुम जाऊँगी तो यही जो ट्रिब्यूटारी का जॉइन होती ये तुम कौ सेप्र देखा गोटे रिवरटा तुम ट्री सेप्र देखा तो से को ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न बोली कहा जाए बुझेगा। जदि एबे क्वेश्चन पड़ो ड्रेनेटिक ड्रेनेज पैटर्न कौन ना तुम ट्री सेप्र थाए कर एग्जांपल भी दे पार। चलो एबे है नेक्स्ट है तुम ट्रेलिस ड्रेनेज पैटर्न। ट्रेलिस ड्रेनेज पैटर्न कौन ना देख ए ड्रेनेज पैटर्न इन व्हिच ट्रिब्यूटारीज जॉइन द मेन रिवर एट नियरली राइट एंगल इज नोन एज ए ट्रेलिस ड्रेनेज पैटर्न। एटा कौन कहूँ ना तुम राइट
जो एंगल्स से जॉइन करुँच रिवर गुड़ा है। तो यहाँ है तुम फेन्स लाइक और ए रेक्टेंगुलर पैटर्न, ये तुम रेक्टेंगुलर पैटर्न रहा तुम ट्री पैटर्न थिला, एटा तुम रेक्टेंगुलर पैटर्न। तो फेन्स पैटर्न जो जहाँ कहूँ तुम ट्रेलिसटा है। नेक्स्ट एग्जांपल जदि मन रख तुम आप्लाचेन रीजन जो तुम यूएसए अच्छी, देन तुम फॉल्ट माउंटेन रीजन अच्छी एग्जांपल तार ट्रेलिस पैटर्न। नेक्स्ट देख यहाँ ट्रेलिस पैटर्न यहाँ केमती हो देख, यहाँ तुम धर जाओ यहाँ तुम अच्छी हार्ड रॉक, देन तुम सॉफ्ट रॉक अच्छी, देन तुम हार्ड रॉक, देन सॉफ्ट रॉक अच्छी। तो जिते बड़े तुम नदीटा जिते फ्लो होची से कौन कर जो सॉफ्ट रॉक गा अच्छी यहाँ से इरोड करना, तो सी इरोड करी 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 चली जीवो। तो जेटी सॉफ्ट रॉक पाइबो से इरोड करी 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 से तार निज निज रास्ता को सी निजे सी बाहर करिवो है। तो सहीटा ये तुम इंपोर्टाट मन रख सॉफ्ट रॉक आउ जो हार्ड रॉक अच्छी तार इंपोर्टान्स ये अच्छी। नेक्स्ट है तुम रेडिकल ड्रेनेज पैटर्न। रेडिकल ड्रेनेज पैटर्न क्या कह जाए, चलो टे देखीदबा। ए ड्रेनेज पैटर्न इन व्हिच रिवर फ्लो आउटवर्ड इन डिफरेंट डायरेक्शन फ्रॉम ए सेंट्रल एलिवेटेड एरिया इज कॉल्ड ए रेडिकल ड्रेनेज पैटर्न। तो ये कौन कहूँ ना कौन सी पहाड़ कि उच्च भूभाग रही से तुम चारिकड़ू जो तुम नदी गुड़ाक बही कह रेडिकल ड्रेनेज पैटर्न। तो यहाँ सेंटर रे गोटे थी, देन ऑल डायरेक्शन तुम नदी गुड़ाक बही बही जाइए कह तुम रेडिकल ड्रेनेज पैटर्न है। तो एग्जांपल मन रख जमीक तुम अमरकंटक प्लाट्यू हो गला, भल्कानिक कॉन्स हो गला, डोमाल अपलैंड्स हो गला। तो चलो टे चित्र देखीदबा। देख यहाँ जो तुम देख सेंटर गोटे पहाड़ अच्छी, चारिकड़ू तुम कौन हो नदी गुड़ाक बही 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 जाऊँगी। यहाँ नदी गुड़ाक कौन कह जाए, ये पैटर्न टाक रेडिकल ड्रेनेज पैटर्न कह जाए। तेज आम कौन कौन पढ़ले केते पैटर्न रही, 3टी पैटर्न रही। गोटे है तुम डेंड्रिटिक पैटर्न। डेंड्रिटिक पैटर्न कौन ना तुम ट्री सेप्र से जो ट्रिब्यूटारी गुड़ाक जो जॉइन होती ट्री सेप्र से जॉइन होती। नेक्स्ट आम पढ़ले तुम ट्रेलिस पैटर्न। ट्रेलिस पैटर्न केमिति थी ना तुम रेक्टेंगुलर पैटर्न रो थिबो हला। नेक्स्ट ला तुम आम पढ़ले रेडिकल तुम ड्रेनेज पैटर्न। रेडिकल ड्रेनेज पैटर्न केमिति थिबो जो सेंटर रे गोटे जगह थिबो सेइटू चारिकड़ू तुम रिवर फ्लो होइथिबो हला। ए जो तुमे इमेजटा देखि पारुचो। नेक्स्ट देख चलो जीवा कोर्स ऑफ रिवर है। तो कोर्स ऑफ रिवर केतोटी रही, 3टी रही। गोटे है ऊपर कोर्स, मिडिल कोर्स आउ लोअर कोर्स। तो जमती साधारणतः तुम मानकर भी रही यूथ स्टेज रही जो एबे चली, देन तुम मैच्योर स्टेज टिके मैच्योर हो, देन तुम मैच्योर स्टेज चली आसो, देन ऑल स्टेज आसो। जमी तुम यूथ स्टेज रे बहुत दौड़ुल, देन मैच्योर स्टेज रे पूरा कम दौड़िल, देन तुम ऑल स्टेज रे पूरा पूरी बेड रेस्ट हो गल। सेमती तुम रिवर क्षेत्र में भी जाऊँ। चलो देखा। तो ऊपर कोर्स है, तो ऊपर कोर्स को कौन कह जाए ना तुम यूथ स्टेज कह जाए। तार कौन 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 सब कैरेक्टरिस्टिक्स अच्छी है यूथ स्टेज। तो फर्स्ट कौन ना जोते जिते बेले रिवरटा यूथ स्टेज रे थाए से सी स्टीप जेंटल है, बहुत स्टीप थाए, फ्लो फास्ट बहुत जोर से माने फ्लो हुए रिवरटा, देन डोमिनेट बाय वर्टिकल इरोजन को से डोमिनेट करे। नेक्स्ट जी चलो देख ये है तुम जो फर्स्ट स्टेज कथा कहूँ जिते बड़े सी रिवरटा फ्लो हो बहुत स्पीड रे फ्लो करुँच आउ सबू इरोड करी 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 नहीं जाते तुम बड़ बड़ पत्थर भी अच्छी सबू से इरोड करी तुम सी निजे रास्ता बनई चली जाऊँगी। तो ये तुम बहुत स्पीड थाए तार जो फ्लोटा मन रख जो फर्स्ट जो स्टेज अच्छी से तुम जो फ्लोटा बहुत ही स्पीड थाए कहार ना रिवर है। नेक्स्ट देन मेजर लैंडफॉर्म्स यहाँ था आमर सिलेबस रे। तो जिते बेले तुम फर्स्ट स्टेज थाए तो से सी कौन कौन सब लैंडफॉर्म्स क्रिएट करे। तो फर्स्ट सी वी शेप्ड वैली करे मन रख, गोल्स करे, कैनियन करे, वाटरफॉल्स, देन तुम प्लग पॉल आउ रिवर कैप्चर जो एरिया करे है। तो ये तुम मेजर लैंडफॉर्म्स क्रिएट करुच्ची कौटी ना जिते बड़े फर्स्ट स्टेज रे। तो ये मन रख ये सी कौन करुच्ची सब इरोजन करी नौ है। तो ये इरोजन करी करी तुम लैंडफॉर्म्स क्रिएट करुच्ची मन रख। ये जिते बड़े फर्स्ट स्टेज आसे से ये इरोजन करे माने सेडिमेंट गुड़ाक इरोड करी
माने भांगी माने ता सहित जो पत्थर खंड सबको इरोड करिकिना ता सहित नहीं आसे एठी इरोजन करे मन रख। नेक्स्ट हला तुमर ट्रांसफर करिवो नेक्स्ट स्टेज रे, तापर नेक्स्ट स्टेज रे तुमर डिपोजिट करिवो हला। तो फर्स्ट स्टेज रे से इरोजन करूची, इरोजन करिकिना से ता सहित नहीं आसुची जो तुमर सेडिमेंट्स गुडा। तो ये कौन कौन सब मेजर लैंडफॉर्म्स गोटे है वी शेप वैली, गोर्ज, कैनियन, वाटरफॉल, प्लग फॉल आउ रिवर कैप्चर। चलो गोटे गोटे एबे आमे बुझिबा जे वी शेप वैली कौन, गोर्ज कौन, एटा गोर्ज है, गोर्ज कौन, कैनियन कौन, सब आमे जानिबा। चलो फर्स्ट है तुम वी शेप वैली। वी शेप वैली क्या कह जाए चलो देखिदेबा ना। फॉर्मेशन वर्टिकल इरोजन डिपेंड्स द वैली है। तो फर्स्टर देन लेटर इरोजन द्वारा यहाँ होता है। देन कैरेक्टरिस्टिक्स कौन ना नेरो बॉटम, यहाँ बहुत नेरो थाए आ स्टीप साइड्स थाए, साइड्स गुड़ा तार स्टीप थाए आ वी शेप तुम क्रॉस सेक्शन होता है। चलो टी इमेज रे देखिदेबा। देख यहाँ देखा जाउची जेतेबेले तुमर रिभरटा फर्स्ट स्टेज रे आसला तो ये बहुत इरोड कला, बहुत इरोड करी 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 जाउची। तो एठी जो सी इरोड करी करी एटा गुटे तुमर वी शेप वैली रे सी कोन कला ना फॉर्म कर देला। तो एठी तुमर लैंडफॉर्म्स क्रिएट हो गला वी शेप वैली हला, वी शेप वैली क्रिएट हो गला। तो वैली विथ स्टीप साइड एंड नेरो बॉटम रे नेरो हिची ना, बहुत नेरो हिची, देन फॉर्म बाय वर्टिकल इरोजन, तुम वर्टिकल इरोजन द्वारा फॉर्म हिची। नेक्स्ट है तुम गोर्ज। तो गोर्ज कौन ना ए डीप नेरो वैली, यहाँ कौन यहाँ गोटे डीप आउ नेरो वैली विथ भेरी स्टीप साइड आउ साइड का बहुत स्टीप। एग्जांपल मन रख इंडस गोर्ज जो आमर रही है। तो यहाँ देख केमती सी क्रिएट कर। चलो देख गोर्ज भेरी डीप एंड नेरो वैली। देख ये तुम यहाँ स्टीप है। तो ये तुम बहुत नेरो रे तुम रिभरटा फ्लो होता को तुम गोर्जेस कह जाए। नेक्स्ट तुम कैनियन। कैनियन कौन ना ए डीप वैली विथ नियर वर्टिकल साइड फाउंड मेनली इन ड्राई रीजन यहाँ देखा जाए। एग्जांपल ग्रैंड कैनियन यूएसए रे जो रही है। देख यहाँ जो यहाँ कौन ना ये स्टेप स्टेप आकार रे देख स्टेप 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 होगी तुम इरोड करे, ये तुम इरोजन करुच्ची। मुझे कहली ना फर्स्ट स्टेज रे से इरोजन करी करी लैंडफॉर्म्स क्रिएट करे। तो ये तुम इरोजन करी करी तुम कैनियन सी तैयारी कला, ये इरोजन करी करी इरोड करी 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 एतकी पर्यंत इरोड कर देछि। जेतेबेले देख जेतेबेले पानीटा बहुत परिमाण में वाटर फ्लोटा हो तो एतकी पर्यंत वाटर फ्लो हो सेतेबेले से एटा इरोड कर देला। तो धीरे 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 सी सब इरोड करी करी जाइछि। आ एठी देख एतकी पर्यंत भी पानी थरे आसीथिबो कारण एठी भी इरोड हेइछि, बुझिला ना। तो एटा डीप वैली विथ स्टीप साइड है फाउंड इन एरिड ड्राई रीजन रे एटा देखा जाए। नेक्स्ट है तुम वाटरफॉल। तो वाटरफॉल भी तुम फर्स्ट स्टेज रे ही क्रिएट हुए है। तो ए सडन वर्टिकल फ्लो फॉल ऑफ रिवर वाटर एटा फॉर्मेशन होती अकर्स व्हेन हार्ड रॉक ओवरलाइज सॉफ्ट रॉक। तो यहाँ तुम हार्ड रॉक आउ सॉफ्ट रॉक रू नहीं कि तुम वाटरफॉलटा तैयारी होता है। जमती एग्जांपल है तुम नाइगर फॉल, विक्टोरिया फॉल रही, जग फॉल्स रही। तो यही गुड़ा है तुम वाटरफॉल एग्जांपल। तो देख यहाँ वाटरफॉल देख यहाँ तुम कौन है देख मुझे कहीदे यहाँ धरा जाऊ तुम लेंटा गोटे है, लेंटा गोटे यहाँ एक्चुअली एमती थिला। तो दिने यहाँ कौन है तो ये तुम थी हार्ड रॉक देन तुम थी सॉफ्ट रॉक देन थी हार्ड रॉक देन तुम सॉफ्ट रॉक थी। ये कौन करिना ये जो वाटर जिते बेले तुम फ्लो है से सी जो सॉफ्ट रॉक को इरोड करदेला। जमती कि यहाँ थिला कि सॉफ्ट रॉक को ये सी इरोड करदेला। देन तुम धीरे धीरे जीव यहाँ हार्ड रॉक हो देन सॉफ्ट रॉक को इरोड करदेला। जिते तुम जाइथिबो वाटरफॉल जाइथिबो सेते भलसे देखि माने देखिथिबो हला। तो जो जो इरोड करी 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 सी एटी फ्लो करदेला हला। तो ये फ्लो करदेला तो यहाँ को हो तुम वाटरफॉल, बुझिला ना। देख आउ ये वाटरफॉल रे ये जो तुम प्लग फॉल यहाँ प्लग फॉलटा यहाँ ही ये जो क्रिएट करिछि जो सॉफ्ट रॉक को इरोड करी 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 पूरा गर्त आकार कर देछि सेटा को तुम्हें आमे कहबा कोन ना प्लग फॉल बोली कहा जाए। ए डीप डिप्रेशन देख यहाँ डीप डिप्रेशन यहाँ गोटे डिप्रेशनटा फॉर्मड एट द बेस ऑफ ए वाटरफॉल ड्यू टू इरोजन द्वारा जोटा होइछि। एटा देख ये जो आसला वाटरफॉलटा आसला देन ये देख मुझे कहूँ जेटा मुझे कहते चाहूँगी यहाँ देख यहाँ है तुम सॉफ्ट रॉक का ये सॉफ्ट रॉक का से इरोड कर देछि।
देन ये सब रॉक इरोड करी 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 गोटे डिप्रेशन को क्रिएट कर देछि एई डिप्रेशन टा को ही कुआ जाय तुमरो प्लग पॉल कुआ जाय बुझिला ना। चलो नेक्स्ट ला तुमरो रिवर कैप्चर। तो रिवर कैप्चर व्हेन वन रिवर कैप्चर द हार्ड वाटर है हियर्ड वाटर ऑफ अनदर रिवर जते बेले तुमरो कैप्चर करूछि ताको कुआ जाउछि रिवर कैप्चर कुआ जाउछि। जेमते टर्म्स मने रख एटा गोटे तुमरो कैप्चर स्ट्रीम एल्बो ऑफ कैप्चर देन विंड गैप मध्य एटा कुआ जाय। देखो एटा तुमरो जो पूरा एरिया टाको कैप्चर रिवर कैप्चर बोली कुआ जाय बुझिला। नेक्स्ट आमे पढ़िबा मिडिल कोर्स है जोटा तुमरो मैच्योर एज बोली तुमे कह। तो तार आमे केटा डिस्ट्रिक्ट्स किछि देखि दबा। फर्स्ट तुमरो स्लोप बिकम जेंटल एटी तुमरो जेंटल हो जाय स्लोप लेटर इरोजन डोमिनेट हो देन ट्रांसपोर्टेशन बिकम इम्पोर्टाट। तो ये तुम ट्रांसपोर्ट करने लगे से कौन करूला इरोजन करूला एबे तुम मैच्योर एज रे रिवर कौन कर ट्रांसपोर्टेशन कर। तेज चलो टे देखीदबा ये जो देख ट्रांसपोर्ट करुच्ची। तो ये तुम इरोजन करके सेडिमेंट्स गुड़ा को आणला देन ये सब एगारे ट्रांसपोर्ट करी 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 से चलला है। चलो टे देखा तार लैंडफॉर्म्स गुड़ाक। तो ये तुम दुईटा इंपोर्टेंट लैंडफॉर्म्स क्रिएट करुच्ची तुम मैच्योर एज रे कौन कौन ना फर्स्ट है तुम इंटरलॉकिंग स्पूर्स देन तुमरो मिएंडर्स। चलो इंटरलॉकिंग स्पूर्स आगे जानी जबा। तो यहाँ कौन ना यहाँ गोटे तुम रिजेस दैट प्रोजेक्ट इनटू द रिवर वैली एंड फोर्स द रिवर टू विंड अराउंड देम है। चलो जो यहाँ देख रिवरटा तुम मिएंडर करुच्ची मिएंडर करी करी जिते सी आसूची ये जो तुम विंड द्वारा कि तार डिपोजिशन द्वारा से ये डिपोजिट कर दौची है। ये जो डिपोजिट करी जो अंश को कह जाऊँगी स्पूर यहीगा है तुम स्पूर है। ये जो तुम डिपोजिट करी कह जाऊँगी तुम स्पूर। चलो नेक्स्ट है तुम मिएंडर्स। देन मिएंडर्स कौन ना लार्ज बेंड और लूप्स इन रिवर ये जो तुम लार्ज बेंड होटा को तुम मिएंडर्स बोली कह जाए। देन फॉर्मेशन केमती है प्रोड्यूस्ड बाय लेटर इरोजन एंड डिपोजिशन जब तुम आउटर बैंक तुम फास्टर स्लो है फ्लो। देन तुम इरोजन रिवर्स कौन ना तुम रिवर क्लिफ इनर बैंक देन तुम स्लोयर फ्लो आउ डिपोजिशन है तुम स्लिप ऑफ स्लॉप है। चलो तो ये तुम मिएंडर्स हो देखा जाऊँगी। तो ये मिएंडर्स हो जिते सो ये ट्रांसफर करुच्ची कौन तुम जो सेडिमेंट्स गुड़ाक सी आनी ये ट्रांसफर कला ये ट्रांसफर कला ये ट्रांसफर कला डिपोजिट करुच्ची है। तो ये सी ट्रांसफर करे। नेक्स्ट है तुम लोअर कोर्स। तो लोअर कोर्स कौन ना ओल्ड एज यहाँ को आम ओल्ड एज बोली तुम रिवर कहवा जो तुम ओल्ड स्टेज है। तो कैरेक्टरिस्टिक कौन ना ये भेरी जेंटल स्लोप ये बहुत जेंटल स्लोप हो स्लो फ्लो ये तुम जो रिवर धीरे धीरे फ्लो कर आउ डिपोजिशन स्टार्ट करदेव डोमिनेट्स है ये डिपोजिट स्टार्ट करदेव से देख फर्स्ट है तुम इरोजन कला सेकेंड स्टेज रे तुम कौन कला ना तुम ट्रांसफर कला देन तुम डिपोजिट कला। नेक्स्ट देख ये सब ये कौन करुच्ची ये सब सी डिपोजिट करुच्ची है डिपोजिट करुच्ची ये सब डिपोजिट करदेला ये सब डिपोजिट ये सब डिपोजिट करी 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 तापर से ड्रेन करदेला कौटी तुम सी रे। चलो मेजर लैंडफॉर्म्स कौटी जो ओल्ड एज रे से क्रिएट करुच्ची। फर्स्ट है तुम फ्लूड प्लेन कला नेचुरल लिविस ये तुम क्वेश्चन पड़ी देन ऑक्सपोलेक तो पड़े देन तुम डेल्टा। चलो गोटे गोटे भलसे पढ़ीदबा। फर्स्ट है तुम फ्लूड प्लेन्स कौन ना ए फ्लैट फर्टाइल एरिया यहाँ गोटे फ्लैट फर्टाइल एरिया जोटी की फॉर्म बाय द डिपोजिशन ऑफ सेडिमेंट्स ड्यूरिंग फ्लूड्स जो फ्लूड्स होती से जगार से डिपोजिशन हो जाए तुम सेडिमेंट्स गुड़ा तो ताको कह तुम फ्लूड प्लेन। तो ये कौन हुए ना ये तुम हाईली फर्टाइल यहाँ बहुत फर्टाइल एरिया आउ तुम गुड फॉर एग्रीकल्चर ये बहुत भल एग्रीकल्चर हुए। देख ये जो देखुच यहाँ तुम देख ये किसी माने पूर्वर तुम जो जगटा है ये जो जगटा एतकी पर्यंत तुम पानी जमा हो देन यहाँ तुम डिपोजिट कर जो तुम रिवर देन तुम यहाँ फ्लूड प्लेन हो जाए तुम सब चाषबास बढ़िया हो देख कारण यहाँ बहुत सुइटेबल फॉर एग्रीकल्चर पाई। नेक्स्ट ये देख मिएंडर भी करी। नेक्स्ट है तुम नेचुरल लिविस। तो नेचुरल लिविस कौन ना राइज्ड बैंक फॉर्म्ड बाय डिपोजिशन एलोंग रिवर चैनल ड्यूरिंग फ्लूड्स।
तो जो फ्लूट टाइम रे जो तुमरो फ्लूट प्लेन से तैयारी कला तो एई टाइम एई जो तुमरो नेरो जो रास्ताटा अच्छी तो एइटे कहा जाउची तुमरो लिविस कहा जाए हला जो नेचुरल लिविस बोली कहा जाए एई जो जाइची एटा भी तुमरो फ्लूट टाइम रे से डिपोजिट करिकी तार सेंडिमेंट्स को देन से क्रिएट करिची कि तुमरो रिवर हला चलो नेक्स्ट है तुम ऑक्सबो लेक तो जानी जो मिएंडर्स हुए मिएंडर्स रे ही से क्रिएट हुए तो फर्स्ट कौन है मिएंडर बिकम लार्ज जिते बेले नदीटा लार्ज रे मिएंडर करुची बिकम लार्ज मिएंडर कला है देन तुम कौन कला ना नेक बिकम नेरो देन तुम यहाँ धीरे धीरे कौन है ना नेरो हो गला धीरे धीरे नेरो हो गला देन तुम रिवर कट्स थ्रो द रॉक देखो ये जब है धीरे धीरे एमती है फिर एतकी है फिर है एमती धीरे धीरे यहाँ पूरा पूरी साइड करदेला है साइड करदेला देन तुम रिवर कट्स थ्रो द नेक देन तुम लूप गेट्स सेपरेट तापर ये से छाड़देला देकी से सेपरेट तार फ्लो जो तुम फ्लोर से जाऊला से फ्लो को सी पुणी धरी पकेला देन ऑक्सबो लेक क्रिएट हो गला देख मुझे बुझे दूसरी भलसे रुह देन ऑल्सो नोन एज आपको आम कहीपर कट ऑफ लेक देन तुम मट लेक भी आम कहीपर देख ये ऑक्सबो लेक जोड़ा मुझे कहूँ तो फास्ट तुम बहुत बड़ सी मेंडर कला धीरे धीरे कौन कला ना ये भी किसी समय पूर्वर माने यही जगार भी तुम रिवर फ्लो होता है देख मुझे भलसे बुझे दूसरी ये जो रिवरटा आसला फ्लो है याडे एक्चुअली से फ्लो होता याडे फ्लो होता धीरे धीरे कौन है ना ये जो फ्लोटा है सी ये डिपोजिट करने स्टार्ट करदेला ये डिपोजिट करू आसला याडू डिपोजिट करदेला तापर एमती किसी टाइम आसला तो ये जिनसटा को छाड़ी देकी रिवर तार जो रूट को धरबारे लगिगला जो सी तार रूट को धरला तो सी तार ड्रेन हो गला सी रे देन ये जो अंशटा जो रहीगला यहाँ होगला तुम ऑक्सबो लेक बुझेला ना ऑक्सबो लेक ये देख मुझे कहूँ फास्ट ये मेंडर कला मेंडर करके बड़ मेंडर कला देन याडे धीरे धीरे याडू डिपोजिट करदेला एरियाटा को डिपोजिट कर देके छाड़देला है देन किसी समय पर माने बहुत वर्ष पर देन यहाँ तुम गोटे ऑक्सबो लेक क्रिएट हो गला बुझेला ना चलो नेक्स्ट है तुम डेल्टा है आम डेल्टा पढ़ीदे तो डेल्टा ए फेन सेप यहाँ गोटे तुम फेन सेप्र आलुवियल डिपोजिट फॉर्म्ड एट द माउथ ऑफ ए रिवर माउथ रे क्रिएट हुए डेल्टाटा देन तुम कंडीशन फॉर डेल्टा फॉर्मेशन कौन कौन सब कंडीशन दरकार हुए ना लार्ज सेडिमेंट सप्लाई होता दरकार से जगह शेलो सी थी दरकार देन तुम शेल्टर कोस्ट थी दरकार एब्सेंस ऑफ लार्ज लेक मन रख ये लार्ज लेक न थाए आ तुम करेन्ट्स ये न थाए सी जो करेन्ट्स कथा कह पढ़ा आम जो यूनिट्स यूनिट्स रे तो सही कहूँ ये तुम करेन्टा तुम वीक थी नेक्स्ट तुम डेल्टा ये देख ये जो डेल्टा अच्छे देन तुम मिएंडर्स कर आसला देन ये तुम डेल्टा सी रे मिसुची तो ये जो सब ट्रिब्यूटारी गुड़ाक मिसिकी जो आसुँच ये से डेल्टा क्रिएट करदेला है टाइप ऑफ डेल्टा जदि आम डेल्टा पढ़ुचे डेल्टार किसी टाइप अच्छी जमती कि तुम बार्ड्स फुट डेल्टा ऑर्कड डेल्टा एस्टोरियन डेल्टा देन तुम कस्पेट डेल्टा है चलो आम भलसे ये डेल्टा गुड़ाक देखीदबा एग्जाम गुला खाली मन रख ना फर्स्ट है तुम बार्ड फुट डेल्टा माने बार्ड भाया देखा जाउथबो माने गोटे जो बार्डर जो पादर चिन्ह भाया देखा जाउथबो है तो फर्स्ट मन रख एग्जांपल मिसिसिपी रिवर हूँ तुम बार्ड्स फुट डेल्टा क्वेश्चन पड़ता थोड़े तो यहाँ कौटी अच्छी ना तुम नॉर्थ अमेरिका यूएसए अच्छी देन यहाँ सेप कौन ना रिमेसेबल ए बार्ड फुट भाया देखा जाए नेक्स्ट तो यहाँ देख बार्ड्स फुट डेल्टा केमती बार्डर फुट भाया देखा जाऊनी देखा जाऊँ ना तो यहाँ कहूँ तुम मिसिसिपी डेल्टा यूएसए जो अच्छी एग्जांपल है नेक्स्ट तुम आर्कड डेल्टा तो यहाँ तुम नाइल जमती कि एग्जांपल नाइल नॉर्थ ईस्टर्न आफ्रिका जो तुम अच्छी से तुम गंगा जो उत्तर प्रदेश जाइए उत्तर प्रदेश बिहार वेस्ट बेंगल तुम बांग्लादेश ड्रेन कर तो यहाँ मन रख से आर्कड डेल्टार एग्जांपल मन रख गंगा देन तुम मेकंग जो तुम कौटी अच्छी साउथ ईस्ट एशिया अच्छी आउ यहाँ तू कौ सेप्र यहाँ फेन सेप
और अर्थ सेप है आर्क डेल्टाटा नेक्स्ट तो ये है आर्क डेल्टा देखो यहाँ तो रिवर नाइल रिवर गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर देन तुम मेकंग रिवर जो तुम एशिया अच्छे नेक्स्ट है तुम एस्चुरियन रिवर डेल्टा तो एस्चुरियन डेल्टा कौन ना एग्जांपल टिके मन रखीदबा देखो तुम आमाजन जो अच्छी साउथ अमेरिका रे देन तुम ऑफ अच्छी रूसिया एशिया रे देन तुम विस्तुला अच्छी तुम पोलैंड यूरोप रे एग्जांपल नेक्स्ट है तुम कस्पेट डेल्टा कौन तार एग्जांपल एब्रो रिवर जो तुम स्पेन रे अच्छी देन तुम सेफ है तुम टूथ लाइक प्रोजेक्शन है टूथ भाया देखा जाए सीधा देख ये देखा जाऊनी ना यहाँ कह जाए तुम कौन ना कस्पेट डेल्टा एग्जांपल महानदी जीव गोदावरी कृष्णा यहाँ भी तुम कस्पेट डेल्टार उदाहरण मन रख कही हेनी किसी भी एग्जाम पकईदेव तो फाइनाली आमर रिवर कौन कौन सब लैंडफॉर्म्स क्रिएट करे आमर टॉपिक सरीगला नेक्स्ट अच्छी आमर जो डेजर्ट एरिया रे जो लैंडफॉर्म्स क्रिएट अच्छी तो सेटा भी आम नेक्स्ट टॉपिक रे पढ़िबा तो आम टॉपिक रे आज जहाँ जहाँ थिला आम बहुत डिटेल्स रे देखिलु जदि वीडियो भल लागुथिबो लाइक शेयर सब्सक्राइब करबा पई जमा भूलिबेनी नेक्स्ट आपण मानकू बेल आइकन को निहाती दबे देबे काहे ना जोते बेले भी मु छाड़ीबी क्लास तो आपण पाखक नोटिफिकेशन जीव देन जीवा पूर्व जन रखी आम चैनल विषय आम चैनल हूँ मिशन टीचर एठार आम OSSTET OSSB TGT क्लास प्रोवाइड करुचे जदि आपण मानकू नोट्स यार नोट्स आर जो MCQ PDF दरकार होता है तेबे आपण माने जॉइन हो पारे आमर मिशन टीचर जो टेलीग्राम चैनल रे सेटारे आमे फ्री ऑफ कॉस्ट रे आपण मानकू प्रोवाइड करूचु आर PDF और नोट्स MCQ नोट्स सब प्रोवाइड करुचे है आपण माने आराम से डाउनलोड करी पढ़ी पारे बस रहिली धन्यवाद।